بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم سورة القيامة قیامت کے دن سے موسوم ہے اور اللہ تبارک و تعالی شانہ نے چونکہ اس کی پہلی آیت میں قیامت کے دن کی قسم کھائی ہے اس وجہ سے اس کا نام اسی مناسبت سے قیامت سورۃ القیامہ رکھ دیا گیا ہے یہ دو مختصر سے رکوعوں پر مشتمل 31 آیات ہیں جس کے ابتدائی حصے میں اللہ رب العزت نے قیامت کو جھٹلانے والوں اور مرنے کے بعد سڑ گل کر ختم ہو جانے اور مٹ جانے والے جسم کے دوبارہ پیدا ہونے پر شبہ کرنے والوں کو جواب دیا ہے اور ان کو بتایا ہے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ انسان کو دوبارہ پیدا فرما سکتا ہے اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے کا یہ عقیدہ اور یہ حکم جو اللہ رب العزت نے بھیجا ہے کیسے صحیح ہے اور اس میں شک شبے کی ضرورت نہیں ہے. پہلی قسم اللہ نے تو قیامت ہی کی کھائی کہ قیامت چونکہ اس میں اس بات اسی کا کرنا ہے کہ قیامت سچی بات ہے واقعہ ہے جو یقیناً پورا ہونے والا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی قسم کھائی لا اقسم بیوم القیامہ. اس کا مطلب ہوتا ہے اقسم بیوم القیامہ کہ میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں. ولا اقسم بالنفس اللوامہ اور یہی اللہ تعالیٰ نے ایک اور قسم کھائی وہ نفس لوامہ کی قسم کھائی ہے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے اندر میں ایک طاقت رکھی ہے جس کو نفس کہتے ہیں. یہ نفس جو اللہ رب العزت نے ہر انسان کے اندر رکھا ہوا ہے یہ نفس تین قسم کا ہوتا ہے.
एक तो नफ्स अम्मारा बिस्सू है, जिसका जिक्र हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुबान से सूरह यूसुफ में आया है, वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू इल्ला मा रहिमा रब्बी। दूसरा नफ्स लवामा है, जिसका जिक्र यहाँ पर अल्लाह ताला ने ला उक्सिमु बिन नफ्स लवामा कसम खा करके फरमाया है। और तीसरा नफ्स मुतमईन होता है, उसका जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरतुल फजर में फरमाया है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईन्ना इरजिउ इला रब्बिकी राजियतम मर्जिया। ये तीन किस्म के नफ्स होते हैं, यानी इंसानों के अंदर जो नफ्स पाए जाते हैं वो तीन किस्म के होते हैं। अम्मारा का मतलब ये है कि जो बार बार गुनाह का हुक्म देता है, यानी फासिक फाजिर नफ्स है, जिसका काम ही बुराई की तरफ बुलाना, बुराई पर उभारना, बुराई पर खड़ा करना और बुराई करवाना इंसान से, उसका काम ये होता है। जिस शख्स के सीने में ऐसा नफ्स है, उस शख्स की जिंदगी फिस्क फजूर में, नाफरमानियों में और गुनाहों के अंदर गुजरती है। और दूसरा नफ्स है लवामा। लवामा के माने हैं मलामत करने वाला। मलामत किस चीज की करता है? दो तरह से मलामत करता है। अगर इंसान कोई गुनाह का काम कर बैठता है तो उसके हो जाने के बाद नफ्स कहता है कि ये तो सही नहीं हुआ, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, अब तो शर्म से डूब मरने की बात है कि मैंने अल्लाह की नाफरमानी कर ली और मैंने तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म तोड़ दिया। इस पर मलामत करता है नफ्स। और दूसरी तरह मलामत यह है कि किसी खैर के काम को छोड़ दिया तो उस पर भी मलामत करता है कि भाई नमाज पढ़ लेनी चाहिए थी, फलां काम कर लेना चाहिए था तो क्यों नहीं किया, कर लेता तो कितना अच्छा होता, बड़े अफसोस की बात है कि मैंने अल्लाह का हुक्म तोड़ दिया, अल्लाह की नाफरमानी की, तो वो मलामत करता है। तो दो तरह, एक ये कि करने के कामों के ना करने पर मलामत करता है और दूसरे ना करने के कामों के करने पर मलामत करता है। उसका काम मलामत करके इंसान को चौकन्ना करना होता है, जो जाहिर है कि नफ्स अम्मारा के मुकाबले में बहुत अच्छा नफ्स है, कम से कम उसकी वजह से तौबा इस्तिग़फ़ार की तौफीक तो होती है और बार बार सिरात मुस्तकीम पर फिर से खड़े हो जाने का मौका मिलता है। इसलिए वो दरमियानी दर्जे का नफ्स है, जो सालिहीन का और नेकोकारों का नफ्स होता है। उसके बाद नफ्स से मुतमईन्ना है। मुतमईन्ना उस नफ्स को कहते हैं जो हक ताला शानहू की फरमा बरदारी से मुतमईन हो गया है, अब उसका इस्तिकरार हो गया, यानी उसका मिजाज ये बन गया है कि वो फरमा बरदारी ही करता है, अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करता, उसको नाफरमानी से इत्मीनान नहीं होता बल्कि फरमा बरदारी से इत्मीनान हो जाता है। तो ये उससे भी आला दर्जे का नफ्स है, अगरचे के उस नफ्स से भी खता होती है लेकिन बहुत कम, इसलिए कि वो मुतमईन है अल्लाह की इताअत पर और उसको सुकून और सुरूर हासिल होता है फरमा बरदारी से, और वो बेचैन हो जाता है नाफरमानी से, इसलिए उससे खताओं का सुदूर बहुत कम होता है। लेकिन अंबिया के अलावा जितने भी लोग हैं, अगर उनका नफ्स मुतमईन भी हो जाए तो उनसे कभी कभी खता तो हो सकती है, इसलिए कि पैगंबर के अलावा कोई खता से महफूज नहीं है। तो नफ्स की तीन किस्मों की वजह से इंसान भी तीन किस्मों में बट गए। बाज़ वो हैं जो फिस्क व फुजूर ही में हमेशा मुब्तला रहते हैं क्योंकि उनका नफ्स नफ्स अम्मारा बिस्सू है। बाज़ वो हैं जो फिस्क व फुजूर से बहुत बचते हैं और बहुत नेक जिंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं लेकिन कदम लग्जिश खाता रहता है, गड़बड़ होती रहती है, कभी नेकी छूट जाती है, कभी बदी में मुब्तला होता रहता है, मगर नफ्स उसका उससे खुश नहीं होता बल्कि उस पर अफसोस करता है, मलामत करता है। तो ऐसे बंदे सालिहीन हैं जिनकी अक्सर और बेहतर जिंदगी गुजरती रहती है और कभी कभी वो गुनाहों में मुलव्वस होते हैं। और तीसरी किस्म वो है जो औलिया सिद्दीकीन की है, और अंबिया का नफ्स भी नफ्स मुतमईन्ना होता है, सहाबा का नफ्स भी नफ्स मुतमईन्ना था, औलिया का नफ्स भी नफ्स मुतमईन्ना होता है। मुतमईन का माना किसी एक रंग पर जम जाना,
और उनका नफ्स फरमा बरदारी पर जम जाता है, इताअत पर जम जाता है, इसलिए उसको नफ्स मुतमइन्ना कहते हैं। यहां अल्लाह ताला ने नफ्स लवामा की कसम खाई। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि मुतमइन्ना भी लवामा में दाखिल है, इसलिए इस एतबार से नफ्स अम्मारा की, चूंकि वो तो बहुत नालायक है, अल्लाह ने उसकी कसम नहीं खाई। अलबत्ता यहां पर नफ्स लवामा की कसम खाई और मुतमइन्ना बदरज औला इसके अंदर मौजूद है। जिस चीज की अल्लाह पाक कसम खा लेते हैं, अल्लाह ताला के कसम खाने से वो चीज गैर अहम है तो बहुत अहम बन जाती है, या पहले से अहम है, कसम खाकर अल्लाह ताला ने उसकी अहमियत को वाज़ह कर दिया मुखातबीन कुरान के सामने। उसके बाद कसम खाकर अल्लाह ताला ने फरमाया क्या है, जवाब कसम, अयहसबुल इंसानु अल्लन नजमा इज़ामा बला क़ादिरीन अला अन नुसव्विया बनाना। आदमी ये सोचता है, ये समझता है कि क्या हड्डियां गल सड़ने के बाद दोबारा नहीं उठाई जाएंगी और वो कैसे उठ सकती हैं, बल्कि इनकार करता है कि लन नजमा इज़ामा, हम नहीं जमा कर सकेंगे हड्डियों को, हम नहीं फिर से इंसान को दोबारा खड़ा कर सकेंगे, ये कहता है। तो फरमाया ऐसी बात नहीं है, मैं कसम खाकर कहता हूं कि बला क़ादिरीन अला अन नुसव्विया बनाना, इंसान की बड़ी बड़ी मोटी मोटी हड्डियों को जोड़ देना तो बहुत छोटी सी बात है। हक ताला शानहु फरमा रहे हैं कि हमारी कुदरत का हाल यह है कि हम उंगलियों के पोरवों को भी दुरुस्त कर देंगे। जैसे पोरवे उंगलियों के पोरवे होते हैं, उंगलियों के जोड़, एक एक उंगली में तीन तीन जोड़ हैं, इसको पोरवा कहते हैं, उंगलियों के पोरवों को भी हम जोड़ेंगे। ये अल्लाह ताला ने इसलिए फरमाया कि उंगलियों के पोरवे बहुत छोटे छोटे से हैं और उनके जॉइंट और उनके साथ जो रगे हैं और उनके साथ जो निज़ाम अल्लाह ने बनाया है वो बहुत ही सिस्टमेटिक है, लतीफ है, नाजुक है। और इस एक एक पंजे में कितनी हड्डियां अल्लाह ताला ने बना रखी हैं, उन सब हड्डियों को जोड़ा है और फिर उनको सबसे ज्यादा काम के काबिल बनाया है और सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली वो हैं, और छोटी छोटी सी हैं जो जाहिर है कि जल्दी गल जाएंगी और जल्दी वो रेजा रेजा हो जाएंगी। अल्लाह ने फरमाया कि बनाना को, यानी उंगलियों के पोरवों को और उनके जॉइंट्स को भी हम सही करेंगे उसी तरह जैसे जिंदगी में था। तो उसके बाद फिर इंसान की बड़ी बड़ी नलियां हड्डियां हैं, उसका जोड़ना क्या बड़ी बात है, उसको भी हम जोड़ लेंगे। असल में बल युरीदुल इंसानु लियफ्जुरा अमामा, ये इंसान जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गुस्ताखी करना चाहता है और इसी वजह से उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बोसीदा हड्डियां लाकर सवाल किया कि क्या यही बोसीदा हड्डियां हैं जिन्हें आपका रब दोबारा उठाने वाला है और फिर से इनको जिंदगी देने वाला है। तो नबी के सामने दरअसल इसने जुरत और गुस्ताखी करना चाहा है और फिर यूं पूछता है कि वो कयामत जिसमें ये सब हड्डियां उठाई जाएंगी आखिर कब आने वाली है। यसअलु अय्याना यौमुल क़ियामा, क़यामत कब आने वाली है वो आप जो हमको ये वादे करते हैं, ये दावे करते हैं। एक दिन अबू जहल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और आपके सामने उसने आपसे कहा कि आप जिस चीज का हमसे वादा करते हैं कि क़यामत आएगी और अल्लाह ताला सबको जिंदा करेंगे और हिसाब किताब होगा और ये होगा वो होगा, जो वादे आप हमसे करते हो, मैं कसम खाकर कहता हूं कि वो दिन को ना आप ला सकते हो ना आपका रब ला सकता है, कोई वो दिन नहीं ला सकता, सब बकवास है, आपके जहन की पैदावार है, मैं नहीं मानता कि ऐसा हो सकता है। अगर वो दिन आ भी जाए तो मैं ईमान नहीं लाऊंगा, फिर भी इनकार करूंगा मैं उसका। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो दिन तुम समझते हो कि बहुत हल्का फुल्का होगा, फइदा बरिकल बसर व खसफल कमर, जब आंखें चिंधिया जाएंगी, जब चांद बेनूर हो जाएगा, वजुमिअ अश-शम्सु वल कमर, आज चांद की
का दौरानिया और सूरज का दौरानिया बिल्कुल एक दूसरे से जुदा है, लेकिन उस दिन जमा कर दिए जाएंगे, दोनों इकट्ठे कर लिए जाएंगे। उस वक्त की सूरत हाल जिसका आज इंसान इनकार करता है, अपनी आंख से देखेगा तो बेख्तियार कहेगा ऐन अल मफर, भागने की कोई जगह है, बच निकलने का कोई रास्ता है? वो तो सब कुछ हो गया जिसका होना मेरी समझ में नहीं आता था, जिसका मैं इकरार नहीं किया करता था। उस वक्त इंसान मफर तलाश करेगा, लेकिन अल्लाह ने फरमाया कल्ला ला वजर इला रब्बिका यौमइज़िनिल मुस्तकर, कोई बचने का रास्ता नहीं होगा, कोई छुपने की जगह नहीं होगी। कहां जाओगे और किस दुनिया में छुपना चाहोगे? जहां जाओगे वो अल्लाह की मखलूक और अल्लाह की कायनात होगी, इसलिए सब अपने रब की तरफ हांके जाएंगे, सब को इला रब्बिका यौम इज़िनिल मुस्तकर, उस दिन आपके रब की तरफ सबको चलना है और सबका ठिकाना अल्लाह के सामने है, और कोई इसमें अपने को बचाने की किसी तदबीर में कामयाब नहीं हो सकता। फिर जब वो सब इकट्ठे हो जाएंगे तो युनब्बउल इंसान यौमइज़िन बिमा कद्दम व अख्खर, उस दिन इंसान को बताया जाएगा उसने क्या आगे भेजा, क्या पीछे छोड़ा, सब उसके सामने आ जाएगा। बलिल इंसान वाला नफ्सिही बसीरा, बल्कि सच्ची बात तो यह है कि इंसान खुद अपने बारे में बाखबर है और खुद अपने बारे में समझता है कि मैं क्या कर रहा हूं और किस अंजाम की तरफ जा रहा हूं। इंसान को अल्लाह की तरफ से दिखाने की भी जरूरत नहीं, कयामत के दिन हर शख्स ये तय करेगा कि मेरा अंजाम क्या होने वाला है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर भी हुज्जत पूरी करेंगे और हर एक को उसकी जिंदगी मा कद्दम व मा अखर सब दिखाएंगे, और जब हुज्जत पूरी हो जाएगी पर फिर फैसला फरमाएंगे। इसके दरमियान में एक दूसरा कलाम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमा दिया है, उसको जुमले मोतरजा कहते हैं, जो इस मौजू से हटकर है। फरमाया ला तुहर्रिक बिही लिसानका लितअजला बिह इन्ना अलैना जमअहु व कुरआना फइज़ा क़रअनाहु फत्तबि' कुरआना थुम्मा इन्ना अलैना बयाना। ये दूसरा मजमून दरमियान में अल्लाह ने बयान फरमाया, और इसका मुख्तसर तफसीर ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल आकर कलाम इलाही सुनाते थे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस वक्त उसको सुनते थे और जब वो आपके कल्ब पर इल्हाम किया जाता था तो उस वक्त आप इस अंदीशे से कि कहीं मैं इस कलाम को भूल ना जाऊं और कुछ आगे पीछे न हो जाए, उसी के साथ साथ दोहराने भी लगते थे। हजरत जिब्राइल पढ़ते रहते थे तो आप भी जुबान से उसी के मुताबिक हरकत फरमाते थे, पढ़ते रहते थे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐसा मत कीजिए, जब मेरा कुरान पढ़ा जा रहा हो तो उस वक्त में आप सुनिए, उसका अदब सुनना है, इसलिए उस वक्त में तो सुनिए और उसके बाद फिर आप पढ़िए। अलबत्ता अगर आपको ये डर है कि कहीं मैं भूल ना जाऊं, कहीं अल्लाह का कलाम अदल बदल ना हो जाए, तो आप उसका इत्मीनान रखें, वो आपकी जुबान से सही सही निकलवा देना वो हमारी जिम्मेदारी है, हम आपकी जुबान से निकलवा देंगे। इसलिए फरमाया अल्लाह ताला ने ला तुहर्रिक बिही लिसानका लितअजला बिह, अपनी जुबान को जल्दी की वजह से हरकत मत दीजिए। इन्ना अलैना जमअहु व कुरआना, हमारे जिम्मे है उसका जमा करना, फिर उसके बाद आपकी जुबान से पढ़वा देना। फ़इज़ा क़रअनाहु फ़त्तबिउ कुरआना, जब हम जिम्मेदारी ले रहे हैं हिफाजत की तो फिर आपको चाहिए कि जब हम पढ़ चुके, यानी जिब्राइल पढ़ चुके, क्योंकि जिब्राइल के पढ़ने को अल्लाह ताला अपना पढ़ना फरमाते हैं, जब जिब्राइल पढ़ चुके उसके बाद आप पढ़िए फ़त्तबिउ कुरआना, वो जो उन्होंने दिल में डाला है उसको आप जबान से जब निकालिए, और उसका महफूज करना भी हमारे जिम्मे है और उसको आपकी जुबान से पढ़वा देना भी हमारे जिम्मे है, ये काम हम करेंगे, इसकी आप फिक्र मत कीजिए। अलबत्ता कुरान के अदब ये है कि जब वो पढ़ा जा रहा हो तो आप सुने और उसको महफूज करें। सुम्मा इन्ना अलैना बयाना, फिर उसके बाद यही नहीं कि कुरान के अल्फाज को आपके सीने में महफूज करें वो हमारी जिम्मेदारी है, बल्कि ये भी हमारी जिम्मेदारी है कि इस कुरान के माना क्या है, इसका मतलब क्या है, इन छोटे छोटे लफ्जों के जरिए से क्या अहकामात दिए गए हैं, क्या हिदायत दी गई हैं, तो उसका जो बयान है, बयान के माने तशरीह, तो
अल्लाह ताला ने इसका भी वादा फरमाया कि आप उसकी भी फिक्र ना करें कि आप उसको सोचने के मुजाहिदे में पड़ें और जहन पर बार गिरा हो कि आखिर इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, तो इसकी भी आप फिक्र ना करें। वो बयान भी हम आप हमारे जिम्मे है, हम आपके दिल में डालेंगे और आपकी जुबान से उसका बयान भी करवा देंगे। तो तुम इन्ना अलैना बयाना, कुरान के बयान की भी हमारी जिम्मेदारी है। इससे मालूम यह हुआ कि अल्लाह ताला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दो चीजें नाजिल फरमाई, एक तो कुरान अल्फाज कुरान को नाजिल फरमाया और दूसरे बयान कुरान को नाजिल फरमाया, और दोनों की हिफाजत की जिम्मेदारी अपने ऊपर ली, और दोनों को जुबान मुबारक से निकलवा देने और कहलवा देने की जिम्मेदारी भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ली। इसलिए बात सही नहीं है जो बाज़ लोगों का अकीदा है कि बयान कुरान के लिए अल्लाह ताला ने किसी और को मबऊस फरमाया। जैसे हमारे जमाने में महदवी फिरके के लोग कहते हैं कि कुरान तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब पर उतारा था और बयान कुरान सैयद मोहम्मद जौनपुरी के कल्ब पर उतारा, इसलिए वो बयान लाए हैं और हमारे नबी कुरान लाए हैं। और इसी वजह से उन्होंने सराहत की है कि महदी ने वो कुरान की तफसीर की है और वो बयान किया है जो अहदे सहाबा में किसी को भी नहीं मालूम था। बाद में 900 साल के बाद अल्लाह ताला ने उसका बयान नाजिल किया। तो जाहिर है कि 900 साल तक जिन लोगों ने कुरान को नहीं समझा उनके ईमान और उनकी हिदायत का क्या होगा, तो उसका जवाब ये देते हैं कि वो लोग बयान नाजिल न होने की वजह से माजूर हैं, इसलिए उनको माफ कर दिया जाएगा। लेकिन जिस पर कुरान उतर गया, बयान उतर गया है, उसके बाद जो मेहदी की तस्दीक नहीं करेगा और उसकी लाई हुई बातों को पर ईमान नहीं लाएगा, तो वो गैर मुसद्दिक गैर मोमिन होगा, इसलिए उसका ईमान का एतबार नहीं किया जाएगा। और जाहिर है कि उन लोगों की यह मंतिक 100% अहलुस सुन्नत वल जमात के अकीदे के खिलाफ, बल्कि आदमी को ईमान से कुफ्र की तरफ ले जाने वाली मंतिक है, इसलिए उसका कोई एतबार नहीं। और इसमें हमारे नबी की सरीह गुस्ताखी भी है कि अल्लाह ने उनको तो इसका अहल नहीं समझा था कि बयान देते, फिर किसी और को अहल बनाया कि वो कुरान समझने के काबिल हो जाए, तो ये नबी की शान में गुस्ताखी भी है और ऐसी गुस्ताखी जो नाकाबिल माफी है। इस वजह से ये अकीदा बातिल है, बिल्कुल गलत है। ये दरमियान में अल्लाह ने एक दूसरा मजमून बयान किया, बात चल रही थी इनकार करने वालों की, तो आगे अल्लाह ने फरमाया कल्ला बल तुहिब्बून अल आजिला वतदरून अल आखिरा। अल्लाह ताला फरमा रहे असल बात यह है, मैं मर्ज की तशखीस करता हूं कि ये जो मुशरिकीन हैं कयामत को नहीं समझ पा रहे, ऐसी बात नहीं है। बात दरअसल ये है कि ये दुनिया से मोहब्बत करते हैं और आखिरत से घबराते हैं। दुनिया से मोहब्बत करते हैं, दुनिया में जीना चाहते हैं, दुनिया में रहना चाहते हैं, और मौत से और आखिरत के नाम से डरते हैं और उससे घबराते हैं। हालांकि आखिरत के दिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके चेहरे हशाश बशाश होंगे और वो चमकते दमकते चांद की तरह होंगे, वो जो हुई यौम इज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा। दोनों नाज़िरा और नाज़िरा दो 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 लफ्ज दोनों आयतों में हैं। पहली आयत में वाद के साथ है, दूसरी आयत में वा के साथ है। नाज़िर वाद के साथ कहा जाए तो उसके माना है सरसब्ज शादाब मसरूर मगन और खुश, और ज़ा के साथ कहा जाए तो उसके माना है देखने वाले की। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वुजूहुन यौमइज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा। कुछ चेहरे होंगे उस दिन कयामत में, कुछ अफराद होंगे ऐसे जिनके चेहरे हशाश बशाश होंगे और वो अपने रब का दीदार कर रहे होंगे। एक ये तबका होगा और वुजूहुन यौमइज़िन बासिरा तज़ुन्नु अन युफ़अला बिहा फ़ाक़िरा। और कुछ ऐसे होंगे चेहरे जो बिगड़े हुए होंगे, जो फक होंगे, सूख गए होंगे, मुरझा गए होंगे गम से, फिक्र से, परेशानी से, और सोच रहे होंगे कि आज तो वो होगा जो हमारी कमर तोड़ देने वाला है, ऐसा फैसला होगा जो हमारी कमर तोड़ देने वाला है, ये सोच रहे होंगे, इसकी वजह से उनके चेहरे मुरझा गए होंगे। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया देखो ये सब सरमस्तियां, पैगंबरों की मुखालफत, बहसें, तरह तरह की बातें, शान बगारना और नबी के सामने इतराना और तकब्बुर का मामला करना, सब इस वजह से है कि इन्हें अपनी मौत याद नहीं है।
اذا بلغت التراقي وقيل من راق, جب تمہاری روح تمہاری گردن کی رگوں تک پہنچ جائے گی, روح جب نکالی جائے گی تو تلووں سے نکلنا شروع ہوگی, بالکل نیچے سے نکلتی ہوئی آئے گی اور نکلتے نکلتے اوپر کی طرف بڑھے گی, یہاں تک کہ پھر وہ شہ رقص کے پاس آئے گی اور وہاں سے نکلے گی اور وہ حلق کے پاس ہوتی ہے جس کو ہم جانور کو ذبح کرتے ہیں, چار رگیں جس کے بعد اس میں زندہ رہنے کی کوئی صلاحیت باقی نہیں رہتی, ان رگوں کو تراقی کہتے ہیں. کلا اذا بلغت التراقی, جب تمہاری روح تراقی تک پہنچ جائے گی یعنی حلق تک پہنچ جائے گی, اور کہنے والا کہہ رہا ہوگا کہ کوئی ہے جو اس کا معالجہ کر دے, کوئی ہے جو اس کو کچھ پڑھ دے دم کر دے, کوئی ہے جو ڈاکٹر کو بلا لے آئے. وقیل من راق, کون ہے جو اس کا ذرا اس کی تکلیف کو دور کر سکے. وظن انہ الفراق, اور اس وقت اس کو یقین ہو جائے گا کہ بس اب یہ دنیا والوں سے جدائی کا وقت ہے, اب ہمارا یہاں قیام نہیں ہے. پھر تھوڑی ہی دیر میں دیکھا جائے گا کہ والتفت الساق بالساق, پنڈلیاں پنڈلیوں کے ساتھ جڑ گئی ہوں گی اور جوڑنے والے بھی جوڑ دیتے ہیں, لوگ فوراً پیر سیدھے کر دیتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ ملا دیتے ہیں, کیونکہ روح نکلنے کی تکلیف سے جسم اکڑ کر پھیل جا سکتا ہے, اس لیے اس کو جوڑ دیا جاتا ہے. الی ربک یومئذ المساق, وہ وقت ہوگا آپ کے رب کی طرف لوگوں کے جانے کا اور روحوں کے پہنچائے جانے کا. اس وقت میں وہ آدمی جس نے نماز نہیں پڑھی, تصدیق نہیں کی, جھٹلایا, منہ پھیرا نبی سے, اور اس کے بعد اپنے گھر والوں کی طرف اینٹتا ہوا مکرتا ہوا گیا, اس کے لیے بہت بربادی ہے, بے انتہا بربادی ہے. اولا لکا فاولا کا معنی ہے ویل لکا ویل لکا, بربادی ہے تیرے لیے بربادی ہے تیرے لیے. ثم اولا لکا فاولا, اور پھر بربادی ہے, بربادی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے, وہ تباہی کا مستحق ہے. یہ کون شخص تھا, اگرچہ کہ ہر نبی سے منہ پھیرنے والے کے لیے یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں, لیکن خصوصاً اس کا مصداق جس کے حق میں یہ آیات اتری تھیں وہ ابو جہل ہے. اس نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کہا تھا کہ آپ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے اور مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے, تو اللہ تبارک و تعالی شانہ نے فرمایا کہ ہم بتائیں گے کہ کیا بگاڑا جا سکتا ہے اور کیا نہیں بگاڑا جا سکتا ہے. چنانچہ بدر کا دن جب آیا تو ابو جہل اپنی قوم کے سامنے نمودار ہوا اور اس کے بعد اس نے کہا کہ محمد میرا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے, آج دیکھو کہ کس کی شامت پکارتی ہے. لیکن اس کے تھوڑے ہی لمحے کے بعد اللہ رب العزت نے انتہائی بری موت مرنے پر ابو جہل کو مجبور فرمایا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایحسب الانسان وان یترک سدا, آدمی سمجھتا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا, نہ حساب ہوگا نہ کتاب ہوگا, نہ اس کو امر و نہی کا پابند کیا جائے گا, نہ اس کو جائز و ناجائز کا مکلف بنایا جائے گا, بلکہ من مانی زندگی کے لیے چھوڑ دیا جائے گا. ایسی بات نہیں ہے, تم کو سمجھنا چاہیے کہ تمہارا کوئی خالق و مالک اور حاکم ہے. الم یک نطفۃ من منی یمنا, کیا انسان ایک قطرے ناپاک نہیں تھا جو ماں کے پیٹ میں ڈالا گیا تھا. ثم کان علقۃ فخلق فسوا, پھر ایک قادر مطلق نے اس کو گوشت کا لوتھڑا بنایا, پھر پیدا کیا, پھر ٹھیک ٹھیک درست کیا. فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی, پھر اس کے ذریعے سے عورتیں اور مرد پیدا فرمائے. کیا ایسی بڑی قدرت والی ذات کے لیے یہ مشکل ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھا لے. الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی, ایسی بڑی قدرت والی ذات کیا قادر نہیں ہے اس بات پر کہ مردوں کو زندہ کر دے. اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے پہلی دفعہ پیدا کرنا دوسری دفعہ پیدا کرنا مساوی ہے, لیکن عام عقل انسانی کے مطابق سمجھایا کہ کسی بھی شخص کو پہلی دفعہ کا پیدا کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے اور دوسری دفعہ تو کچھ مشکل نہیں ہوتا, بہت آسان ہوتا ہے. تو جب ایک دفعہ تمہارا پیدا ہونا تم کو معلوم ہے, قبول ہے,
और साबित हो चुका है, तो जिसने तुम्हें पहली दफे पैदा किया है अगर वो ये कहता है कि मैं दोबारा पैदा करूंगा, तो अकल के एतबार से भी इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। इसलिए अकली एतबार से तो कम से कम तुम इसको तस्लीम करते और मान लेते। इस सूरत के आखिर में सवालिया जुमला है, अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन अला अन युहयियल मौता। हदीस में आता है, अबू दाऊद तिर्मिजी वगैरह ने नकल किया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि जब आदमी इस सूरत के अंदर अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन अला अन युहयियल मौता पढ़े या सुने तो वो कहे बला, जरूर अल्लाह ताला इस पर कादिर है और इसमें कोई शक नहीं। इसी तरीके से जब सूरह वत्तीनी वज़ैतून की आखिरी आयत पढ़े या सुने अलैसल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन तो फौरन कहे बला व अना अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अमल नसीब फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बतलाई हुई बातों को और उतारे हुए कलाम को सही तौर पर समझने और उस पर ईमान लाने और उसके मुताबिक अमल करने और ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। और जिस क़यामत से अल्लाह पाक ने अपने बंदों को डराया है वो वाक़ए अज़ीमा है, उसका सामना होने से पहले उसकी तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। वाख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।